गुड मॉर्निंग एवरीवन। यहाँ पे बगीरा सुबह सुबह घूमने निकले हैं। आज मैंने सोचा मॉर्निंग से मैं वीडियो बनाऊं टू शेयर विद यू ऑल द एक्टिविटी ऑफ माय कैट। सो सुबह से ही टहलते हैं। बग्गू थोड़ा डरपोक है और हमारे घर के पास जो स्ट्रीट डॉग है वो मेरे घर में बैठा है आराम से, बहुत बदतमीज है। ये हमारी कॉलोनी आपो भग जाती है, इसलिए जो है उसको बांध के रखा है। बग्गू हमारा बाउंड्री से बाहर ही नहीं निकलेगा, उसको बांधने की ज़रूरत नहीं है। बराम्स क्या है, वो लोग तंग करते हैं जो छोटे छोटे पिल्ले हैं, वो आया उसके पास। बहुत डर के मारे भग गया। क्यों चलें घर चलें? हैप्पी अब नहीं जाना, वहाँ कहाँ जा रही हो? चलो घर चले, बग्गी डर रहा है। आप नहीं जाना उन्हें, मटक मटक के जा रही हैं आगे। बस टांग दिया है ना यहाँ, टहला के ये कुछ देर यहीं रहेंगी। नीचे ये लोग परेशान करते हैं, हमारे घर में ये बैठे हैं। एक ये रहा, हेलो, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बताने वाले हैं बगीरा के बारे में। बगीरा क्या क्या करते हैं। बगीरा जो है बहुत बदमाश है और आज बगीरा जो है रिंग का रिव्यू देने वाला है। बग्गू कहना चाहेंगे, बताइए। आपको कलीजी नहीं मिली आज, कितना दुख हो रहा है बताइए। बहुत दुख हो रहा है। अरे यार इतना शाला दुख, कितना दुख हो रहा है बाबू को, बहुत शाला दुख हो रहा है। हाँ कुछ भी है। कैमरा ऑन होते मन सुन हो जाते हैं। दे दो दे दो। बिजुम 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 बिजुम। क्या कहना चाहोगे आप? हैं कलेजी नहीं मिली आज? बहुत दुख हो, दुखी का पहाड़ टूट पड़ा है तुम पे, दुख का हैं? बताओ। ये शानदार बग्गू। वैसे तो लड़ते रहते हैं, आज बड़ा प्यार आ रहा है बग्गू को हैप्पी से, वरना इतनी दौड़ा दौड़ा के पिटाई करता है ये इसकी। जो मेरा क्यूट हैप्पी सोते हो। ये न्यू गिफ्ट आया है रैट मेरी कैट्स के लिए। सो रैट्स फॉर कैट्स। इससे भाई बग्गू बहुत मज़े किए हैं। बहुत इजी वाला खिलौना है, चाबी भरो और चलने लग जाएगा। इनको लग रहा है पता नहीं क्या है, लड़ाई कर रहा था भाई इस चूहे से। ये पूरे डेडिकेशन के साथ खेलते हुए बग्गी इसकी पिटाई करके ही मानेगा आज तो भाई।
इसी तरह जो है इनका दिन गुजर गया खेलते खेलते। हैप्पी को खेलने नहीं दिया, खुद ही अकेले खेले हैं जना। खूब पिटाई किए हैं ये देखो। तो वीडियो यहीं एंड करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।